जी पे हाथ है धो जी पे हाथ है धो जी के चैनल में आशीर्वाद आओ हमारे डॉक्टर साहब बहुत अच्छे कलाकार भी हैं और संगीत में अभी तो है ही कैसी कि तरस करते नैन भय हमारे परम सम्मानीय आदरणीय बड़े भैया किशोरी लाल जी डॉक्टर साहब आकाशवाणी छतरपुर सिंगर आपके कर कमलों से 51 पत्र मुद्राएं प्राप्त हुई है। भैया को बहुत बहुत धन्यवाद है। आप वास्तव में हमारे क्षेत्र के सीनियर कलाकारों में से गिने जाते हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद है और भगवान से ऐसी कामना है आपकी कला दिन दूनी रात चौगनी बढ़े और भगवान अपनी कृपा बनाए रखे। जोरदार तालियां बजाएं हमारे भैया के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद। बिल्कुल हकीकत बात है जाके जी कि दर्शन करत नैन भय शीतल कि मिटत कष्ट सब जी को मेरा मिटत कष्ट सब जी को जी पे हाथ है भोले जी पे हाथ है भोले दीने दुखन को मैया एक सहारो दीने दुखन का मैया एक सहारो तो बादल पके रे पारो
आपके द्वारों हाथ है बोले जी बोलो पीताम्बर भैया की जय।